बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हफ्ता 1 फरवरी के रोज़ मुल्क भर में मौसम की क्या सूरत-हाल रहेगा। एक और बारिशों का नया सिलसिला पहुँच गया। मज़ीद बारिशें, बर्फबारी, तेज़ सर्द हवाएं चलने का इम्कान। कहाँ पर इसके मुतालिक बड़ी अपडेट लेकर हाज़िर हूँ। साथ में चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया। नाजरीन, मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर एक नज़र डालते हैं तो आज मुल्क के बालाई इलाकों में मौसम अबरालूद रहने के साथ मज़ीद बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी की पेशन गोई। तमाम वस्ती जनूबी मगरबी हिस्सों में मौसम साफ, खुश्क, तेज़ रफ्तार से सर्द हवाएं चलने का इम्कान। गुज़िश्ता रात को कम शिद्दत का मगरबी सिस्टम मुल्क के बालाई इलाकों में दाखिल हो चुका है, जिसकी ज़ेर असरात की वजह से कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, बालाई पंजाब के भी चंद शहरों में गरज चमक के साथ बारिश देखने को मिली है। आज भी इसी सिस्टम से नारोवाल, सियालकोट, गुजरांवाला, गुजरात, मुरीद के लाहौर, कसूर, झेलम, हाफिजाबाद, तेलंगाना, चकवाल, इस्लामाबाद, मारी, रावलपिंडी, कलरसीदान, सरगोदा, इसके अलावा दीर, चित्राल, सुवात, कालाम, मंदियान, पटग्राम, बाबू सरटाप, एबटाबाद, मालम जब्बा, जबकि मुजफ्फराबाद, मीरपुर, कोटली, रवलाकोट, बाग, गिलगित, अस्तोर, इसकरदू, हज़ारा, हुंसा, नारौन, कागौन, चिल्लास में तेज़ ठंडी हवाओं के साथ कहीं पर दरमियानी सी हल्की बारिश और पहाड़ों पर अच्छी बर्फबारी का इम्कान है। बाकी कराची समेत सिंध भर, जनूबी वस्ती पंजाब, कोयटिया समेत बलूचिस्तान भर में मौसम साफ, खुश्क और सर्द रहेगा। नोट फरमा ले, बारिशों का मौजूदा सिलसिला सिर्फ महदूद इलाकों में बारिशें बरसाएगा। मज़ीद अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया।